तामिलनाडु रे कफ सिरप पी अनेक छोट पिलांक मृत्यु परे ओडिशा पुलिस मध्य सजग हो जाइछि। मंगलवार संबलपुर पुलिस एक बड़ धरणर चढ़ाऊ करी 5100 बोतल बेआईन कफ सिरप सह 20 जन को धरिबारे सफल होइछि। 5100 बोतल कोरेक्स कफ सिरप बरईपाली पुलिस जबत करी 20 जन को गिरफ्त करिछि। सूचना अनुसार कटकू संबलपुर को पिकअप रे एही सबु कोरेक्स आसिथिबा बेले पुलिस पिकअप सह कफ सिरप सबु धरिबारे सफल होइछि। बरईपल्ली पुलिस स्टेशन रे 195 केस नंबर रे गोटे एनडीपीएस सेक्शन रे गोटे केसटा हेछि। आपण माने देखत स्पेशली फेस्टिवल सीजन रे जो कप सिरप को लेके सब जिल्ला रे चालुछंती और ओडिशा सरकार रे भी प्राथमिकता रही छथि सब तरह कि आपण देखत तमिलनाडु रे भी कप सिरप रिलेटेड बहुत बड़ा बेआईन 50 टा निर्मित होछंती। तो बरईपल्ली पुलिस स्टेशन रे गोटे इंस्पेक्टर तांगा टीम भलो काम करिसंती। आगरो में नोटिस देलु कि फेस्टिवल सीजन रे टिक कड़ाकड़ी हो से हिसाब रे हमें गोटे केस रजिस्टर हेछि। पाखापाखि हमें 20 टा एक्यूज को अरेस्ट करिछु। से गोटे पिकअप और गोटे स्विफ्ट डिजायर हिसाब रे एक्सपोर्ट करके कटक रो से माने मालटा आनिथिले। ताकर एठा से लोकल छोटे छोटे डिस्ट्रीब्यूटर को से माने आइडेंटिफाई करिसंती। ताको से आसिकरे मालटा समूह पाड़ा रे बिक्री करिवार ताकर प्लान थिला। से प्लान अनुसार अछि लोकेश प्रधान, महेंद्र किसान, प्रभात वही, अमोद कराली और मनीष सिंह 5 लोक मैंने कटक जाइए गोटे पिकअप नहीं जाइए। गोटे एस्पोर्ट हिसाब से गोटे स्विफ्ट डिजायर गाड़ी भाड़ा को लेकिन जाइए। तो पाखापाखि 15 लाख टंकार से मार्केट वैल्यू अनुसार 5000 कप सिरप बोतल से आनी पाखे मोबाइल और 40,000 टंका भी केस सीज होती। और ताको से कि जो स्पेशली पाड़े जो बदमाश पिला मैंने रोचर से सप्लाई करें तो भल अच्छी। कटक रू जा गोटे दो गोटे पिला से एब्सकॉन्ड मारी तेबे सिरप भर्ती पिकअप भ्यान को गोटे कार एक्सर्ट करथिबा बेले तेबे कोरेक्स भर्ती पिकअप भ्यान को गोटे कार एक्सर्ट करथिबा बेले कार जबत होइछि। गिरफ 20 जनक मध्यरु 5 जन व्यक्ति ए घटनार मुख्य कारपेटदार बोली संबलपुर एसपी कहछन्ती। तेबे केवल आईनगत कार्यानुष्ठान नुहे बरं एमानक संपत्ति बाज्याप्त पई प्रक्रिया आरंभ कराजिबो बोली संबलपुर एसपी सांबादिक सम्मेलन रे सूचना दैछन्ती। संबलपुर अमलेन्दु नायकଙ୍କ रिपोर्ट खबर ओडिशा।